हेलो गाइज, आज मैं जा रही हूँ अपने मुकोट, अपने मामा का घर। दूर रास्ता है, रिस्की है रोड, नई रोड है उधर की। नया मेरा ड्राइवर है, मेरी बेटी मेरे को ले जाएगी। मैं अपने मुकोट जा रही हूँ आज। गाइज, मैं गाड़ी से उतर गई हूँ, मैं आ गई हूँ बिटारकोट। ये बिटारकोट का गांव कितना प्यारा लग रहा है। बिटारकोट के रोड से देखिए मछली का तालाब बना रखा है नीचे, खूबसूरत। पहले इतने धान इतने गेहूँ हुआ करते थे ये सब जगह।